आणि या क्षणाची एक मोठी आणि अतिशय आनंदाची बातमी पॅरिस ऑलिम्पिकमध्ये भारताच्या मनु भाकरनं महिलांच्या दहा मीटर एअर पिस्टलमध्ये कांस्य पदक पटकावलं आहे मनु भाकरचे वडील बोलतात आपण ऐकूया फोन बंद आहे अभी बात होने के बाद में वही है की विश क्या करना चाहेंगे अभी तो सुरुवात है तो शायद एक बार देशवासियों को एक होता है ना की टॉनिक मिला है तो आ, आई होप कि वो और अच्छा करेगी अगले दोनों कितनी बड़ी कामयाबी के रूप में देखते हैं आप इसमें सर मीडिया आ गया एक मिनट हाँ कितनी बड़ी कामयाबी के रूप में देखते हैं कितनी बड़ी कामयाबी के रूप में देखिए शूटिंग के लिए तो मैं ये कहूंगा कि बहुत ज्यादा जरूरत थी शूटिंग गेम में ना इतने सारे बच्चे प्रैक्टिस कर रहे हैं लगभग बीस हजार के रहा रहा बहुत सारे शूटर हैं तो इससे मैं कहत, मैं ये कहूँगा कि इससे बहुत ज्यादा बुस्टअप होगा और ये गेम अपने आप में नई ऊंचाईयों पे जाए किसी गेम में रुचि थी कुछ और चा, चाहती थी खेलना कुछ किसी और गेम में रुचि थी मनु ने बहुत सारे गेम चेंज किए हैं ना टेंथ तक बहुत सारे गेम किए हैं कराटे में वो नेशनल में सिल्वर मेडल है उनका तंगथा में तीन बार वो नेशनल चैंपियन रही है स्केटिंग में भी वो अच्छा करती थी और बचपन में मिनी क्यूबा को जानते हो गए वहाँ पे बॉक्सिंग में वहाँ पे छोटी एज में चैंपियन थी उसने बहुत सारे गेम किए हैं तो ये तो मुझे लग रहा है कि अभी क्योंकि शूटिंग ज़्यादा ट्रांसपेरेंट गेम है तो शायद यहाँ पे टिकी हुई है ठीक है ठीक है मनु भाकरचे वडील त्यांनी म्हटलं की तिला अनेक खेळांमध्ये आवड होती अनेक खेळांमध्ये ती राज्य आणि राष्ट्रीय स्तरापर्यंत ती खेळलेली आहे मनु भाकरनं शूटिंगमध्ये मेडल मिळवल्यामुळे या खेळाच्याबद्दल शूटिंगच्याबद्दल लोकांच्या नजरा बदलतील अपेक्षा अधिक वाढतील आणि भारताला आणखीन एखाद्या पदकाची निश्चितपणे आशा आहे मनूकडनं असंही त्यांनी सांगितलं